हेलो फ्रेंड, टेक्निकल सेवर में आपका स्वागत है। ये है अपने पास 32 इंच का अपर्णा का एलईडी, जैसे आप देख रहे हैं। इसका बाकी सब पिक्चर गिक्चर सब ओके है, पर कभी कभी आवाज़ छोड़ देता। और ये जो इसके दमदार है, कभी आवाज़ चलता है और कभी आवाज़ छोड़ देता है। इसका दोनों भी स्पीकर चालू है। तो ये अपर्णा का एलईडी है 32 इंच। तो दोस्तों, इसका प्रॉब्लम ऐसा है कि जो इसका बार बार आवाज़ कभी कभी आधा आधा घंटा रहता है, कभी छोड़ देता है। और जो इसका जो ये एसी है, ये काम नहीं कर रहा है। दोनों स्पीकर इसके सेट के चालू है, दोनों भी स्पीकर पहले अपन ने चेक कर लिए तो दोनों भी चालू है। तो इसमें सिर्फ एक साउंड चल रहा है और एक सर्किट लगेज बंद है, स्पीकर दोनों चालू है। तो इसको ये ऐसे अपन ना निकाल कर इसके जगह दूसरा मॉड्यूल वापरेंगे। जो भी नंबर है दोस्तों, तो मैं इसको यहाँ पर ये कर लूँगा। तो इसके जो ये मॉड्यूल बिठाना है दोस्तों उसके जगह। तो इसकी वायरिंग कैसी करते हैं, देखो मॉड्यूल का नंबर है दोस्तों CA3110 मॉड्यूल 1515 वाट के स्पीकर चलते हैं। तो ये जो मॉड्यूल है दोस्तों 12 वोल्ट से, जैसा आपको जूम करके बताता, 24 वोल्ट, ये 8 वोल्ट से 24 वोल्ट तक चलने वाला मॉड्यूल है दोस्तों। तो ये अल्टर करना है, तो अपने को इसको 12 वोल्ट देना है। और इसका जो स्पीकर कनेक्शन भी है इसके अंदर दी हुई है दोस्तों। ये इधर ये साइड से स्पीकर है, ये सेट स्पीकर कनेक्शन है। तो फटाफट अपन इससे जोड़ लेंगे और इससे जोड़ने के बाद इसको 12 वोल्ट सप्लाई ये कनेक्टर में से दे देंगे, जहाँ पर ये यहाँ से 12 निकलती है अपनी, यहाँ से 12 वोल्ट दे देंगे। और ग्राउंड कहाँ से भी दे सकते, और इसे यहाँ पर अच्छा सा फिट कर लेंगे इससे, क्योंकि इसमें दिक्कत नहीं आना। ये ऐसी रिमूव करने के बाद में कभी कभी क्या आता है, हॉट गन से बाकी कंपोनेंट गर्म होके निकल जाते हैं। तो अपन ये ऐसी वहीं रन देंगे और इसको आइडियो कनेक्शन बाहर से दे देंगे, जो अपनी आइडियो कनेक्शन यहाँ से आते हैं दोस्तों। फटाक से वायरिंग कर लें दोस्तों। ये आ गया अपने एक स्पीकर, जैसे मॉडल को आप देख पा रहे हैं। और ये आ गया एक स्पीकर, दूसरा स्पीकर, ये अपना 12 वोल्ट, ये जैसे 5 वोल्ट से, ये 8 वोल्ट से 24 वोल्ट का। और ये आइडियो दोनों ये बोर्ड के। चलो दोस्तों, पहले इसका आप सबसे पहले वोल्टेज चेक कर लेंगे कि अपने ये जैक पे से 12 वोल्ट लेना है अपने को और देखना है 12 वोल्ट। दोस्तों सबसे पहले टीवी चालू कर लेंगे अपना। तो टीवी चालू कर लिए, सप्लाई डाल दी, मल्टीमीटर को DC 20 पे रख लेंगे। 20 पे रखने के बाद में दोस्तों मल्टीमीटर अपना और ग्राउंड यहाँ पर दे देंगे। देखो दोस्तों 11 वोल्ट 99 यानी 12 वोल्ट, और उसके ही बाजू में 12 वोल्ट। तो ये प्लस अपना इधर का ऊपर साइड का है दोस्तों। मॉडल की वायरिंग हो चुकी है, तो अपन ने 12 वोल्ट यहाँ पर दे दिए, जैसे मल्टीमीटर से चेक करे थे। और ग्राउंड यहाँ पर दे दिए। तो ये अपने 3 आइडियो के वायर, तो बीच का अपना ग्राउंड आया और ये दोनों जो बीच वाला वायर है ये ग्राउंड में जोड़ देंगे और दोनों आइडियो आ गए। तो इसको एक ये ऐसी पर से अपना वॉल्यूम रिमोट से कम भी करे ज़्यादा भी करे, तो इसने कम काम करने को होना। तो सबसे पहले अपने को एक PF लेना पड़ेगा, कुछ शॉर्टिंग होने की वजह से अपना मॉड्यूल ख़राब नहीं होना। और मॉड्यूल और ये उसके जो स्पीकर कनेक्शन क्या है, ये जैक लगा लेंगे दोस्तों। इसके पिन जोड़ लिए दोनों भी, और ये भी स्पीकर के जैक लगा लिए, लाल वाला और एक सफ़ेद वाला। और ये रही अपना आइडियो, जो बीच वाला
ये ग्राउंड, तो ग्राउंड यहाँ पर मार देंगे। दोस्तों ये ग्राउंड जोड़ लिए अपने जो आइडियो में का है। ये 2 आइडियो कनेक्शन आ गए। अब सप्लाई डाल के देखेंगे और एक पीएफ ले लेंगे अपन। एक एक करके पॉइंट चेक कर लेंगे। सबसे पहले पीएफ को अपन आइडियो क्लिक पर पीएफ जोड़ लिए। अब एलईडी को ये देखो दोस्तों, जैसे सप्लाई डालने के बाद अपना आइडियो क्लिक आ चुकी है आइडियो, ये देखो। दोस्तों इसमें आइडियो क्लिक आ गया, ये देखो। कांस्टेबल पिन नंबर 2 पे, ये पिन नंबर 2 पर आ गया दोस्तों। और आइडियो कनेक्शन हो चुका है दोस्तों। अब इसे एक ही आइडियो पर इस हम लोग दोनों पॉइंट को ये कर लेंगे। दोस्तों डायरेक्ट ये आइडियो पिन पे से ही कनेक्शन दिया जा रहा है, क्योंकि आईसी पे से दिए अपन नहीं है आईसी पर, तो यहाँ से जो कनेक्शन दिया हुआ था तो आवाज़ अपना फिर भी जैसे ड्रॉप हो रहा था वैसे ही ड्रॉप हो रहा है, क्लियर नहीं चल रहा। और आईसी रिमूव करने को वास्ते अपने पास हॉट गन नहीं है, तो अपन ने इसको डायरेक्ट यहाँ से ही आइडियो जो अपने जैक पिन लगते हैं यहाँ से डायरेक्ट अपने ये 2 वायर लगाकर अपने बोर्ड पर डायरेक्ट दे देना है। जैसे ये 2 वायर अपने आए तो मैं जो आइडियो बोर्ड है तो ये बोर्ड पर डायरेक्ट, तो अपन ने ग्राउंड तो यहाँ पर दी हुआ है, ये वाला ग्राउंड तो यहाँ वाला दी हुआ है, अपन ने सिर्फ डायरेक्ट उसको देना है। दोस्तों ये आइडियो वायर आगे अपने दोनों चैनल के जो अपन ने एक यहाँ पर और एक यहाँ पर ले लेंगे। तो पहले जोड़ लेंगे अपन एक अच्छे से। एक जोड़ लिए अपन और दूसरा वाला भी। दोनों जोड़ लिए। अब चेक करेंगे क्योंकि यहाँ आईसी पर लगाने से अपना आवाज़, इसी पे लगाने से आवाज़ अपना ड्रॉप हो जा रहा था। उसको पिन निकाल के बार बार डालना पड़ रहा था। जब ऑडियो वीडियो की जो पिन निकाल के बार बार डालने के बाद नहीं हुआ, आवाज़ एक्सेप्ट हो रहा था, तो जैसे आवाज़ म्यूट हो जा रहा था उसका। अभी एक पिन लगा लिए हम अपना भी टीवी ये हो रहा है, इसमें सप्लाई भी आ गई। और देखेंगे अपना ये आइडियो भी क्लिक आ रहा है, दोनों भी। आप इससे चालू करेंगे। कलर बदल के भी लगे। चलो दोस्तों आवाज़ आ चुका है दोस्तों। अपना मॉड्यूल आप इससे अच्छे से फिट कर लेंगे। क्यों चले गए? चलो दोस्तों इसको अच्छा सा फिट कर लेंगे अपन। निवडणुकीची तमा मला नाही, निवडणुकीपेक्षा देश जास्त महत्वाचा आहे मला। त्याच देशाचं राज्याचं कल्याण करण्यासाठी